जंगल में एक प्यारा मोटा हरा तोता रहता था जिसका नाम था टोमी। उसके पास एक छोटा सा सुंदर घर था, सूखे पत्तों और छोटी टहनियों से बना। टोमी हर सुबह गुनगुना कर उठता, फूलों से बातें करता और पेड़ों से लटक कर झूला झूलता। उस दिन सुबह से ही बादल मंडरा रहे थे, हवा भी कुछ अजीब सी चल रही थी। शायद आज बारिश होगी, टोमी ने आसमान की तरफ देखकर कहा। लेकिन उसे क्या पता था, ये सिर्फ बारिश नहीं, एक भारी तूफान आने वाला था। दोपहर होते होते बारिश जोरों से शुरू हो गई। आसमान कड़क रहा था और हवा चीख रही थी। टोमी अपने छोटे से घर में दुबक गया। धीरे धीरे पानी उसके घर में भरने लगा। वह डरा हुआ था। मेरा घर डूब रहा है, उसने चीख कर कहा। टोमी ने अपना दुपट्टा कसकर लपेटा और बाहर उड़ गया, मदद की तलाश में। हिरन भैया, टोमी ने कहा, मेरा घर डूब गया है, क्या मैं कुछ देर तुम्हारे पास रुक सकता हूँ? हिरन कांपते हुए झाड़ी में छिपा था। वह बोला, माफ करना टोमी, मैं खुद बहुत डरा हुआ हूँ, मेरे पास जगह नहीं है। टोमी उदास हो गया, लेकिन हार नहीं मानी। गिरगिट भैया, टोमी ने कहा, बहुत भीग गया हूँ, क्या मैं कुछ देर तुम्हारे पास बैठ सकता हूँ? गिरगिट ने सिर घुमाया और बोला, तुम तो उड़ सकते हो, मेरे पास जगह नहीं है और बारिश से मेरा रंग भी बिगड़ जाएगा। और गिरगिट झट से रंग बदलकर पत्तों में गायब हो गया। टोमी को एक धीमा मीठा स्वर सुनाई दिया। वह आवाज का पीछा करते हुए एक बड़े पेड़ की ओर गया। वहाँ की जड़ें जमीन में फैली हुई थीं और उन्हीं के बीच बैठा था एक बूढ़ा कछुआ, टामा। टोमी, उसने धीमी आवाज में कहा। कछुआ चाचा, टोमी की आवाज कांप रही थी। तुम भीग रहे हो, यहाँ आ जाओ, मेरी खोल के नीचे थोड़ी जगह है। टोमी उसकी खोल के नीचे घुस गया। वहाँ अंधेरा था मगर बहुत सुरक्षित। टोमी ने चैन की सांस ली और पहली बार मुस्कुराया। शुक्रिया चाचा, टोमी ने कहा। बारिश थम चुकी थी। सूरज की हल्की किरणें पेड़ों से झांक रही थीं। टोमी ने बाहर झांका। उसका घर बह गया था। वो उदास हो गया, पर तभी जंगल के दोस्त आ गए। खरगोश घास लेकर आए, चिड़ियाओं पत्तियां लाईं, बंदर टहनियां उलाए। सब मिलकर टोमी का नया घर बनाने लगे। टोमी की आंखों में आंसू थे, मगर इस बार खुशी के। टोमी अपने नए घर के बाहर बैठा था। उसके पास था कछुआ चाचा और सामने थे सारे दोस्त। अब ये सिर्फ घर नहीं, टोमी बोला, ये मेरा परिवार है। और सूरज की रोशनी में नमी की खुशबू के साथ जंगल फिर से मुस्कुराया।